हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे हरे मटर का टेस्टी नाश्ता। खाने में इतना क्रिस्पी और मज़ेदार बनता है, ये एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई में एक बाउल पानी डालेंगे, नमक, चिली फ्लेक्स, हरा धनिया डालकर पानी गर्म हो जाएगा तो सेम बाउल से रवा डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब अलग बर्तन में बैटर निकाल के हल्का ठंडा हो जाने के बाद हाथों से अच्छे से मिक्स करके छोटी छोटी बॉल बना लेंगे। अब पैन में 2 चम्मच ऑयल, जीरा, शिमला मिर्ची, हरी मिर्ची, लहसुन और प्याज, हरे मटर, टमाटर को डालकर अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट के लिए ढक देंगे। मटर हमारे गल जाएंगे तो ठंडा करके हल्का सा मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। मटर को मिक्सर में मोटा मोटा सा पीस के हरा धनिया, चाट मसाला डालकर अच्छे से मिक्स कर अब टिक्कियाँ रेडी कर लेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद टिक्कियाँ को स्लो फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं और एक ऐसी मज़ेदार रेसिपी हो, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।